ସୋ ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ପିଲାମାନେ। ତ ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିବା କେଉଁଟା ନା 2018 ଦଶ ଅଗଷ୍ଟ 2018 ବ୍ୟାଚ୍ ଟୁରେ ଯେଉଁ ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିଥିଲା ତା'ର ପ୍ରାୟତଃ 10ଟା ପ୍ରଶ୍ନ ଆମେ ସଲ୍ଭ କରିଦେଇଥିଲେ। ତ ବାକି ଯେଉଁ 5ଟା ପ୍ରଶ୍ନ ରହିଗଲା ଆମେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ପାର୍ଟ ଟୁରେ ସଲ୍ଭ କରୁଛନ୍ତି କରିବା ଏବେ। ଆଉ ଯେଉଁ ପାର୍ଟ ୱାନ୍ର ଲିଙ୍କ ମୁଁ ଏ ଭିଡ଼ିଓର ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ବକ୍ସରେ ଦେଇଦେଉଛି, ତ ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରିବେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଆମେ 58 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ ସଲ୍ଭ କରିବା। 58 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ସ କ'ଣ ଅଛି ଦେଖିଦେବା ନା, ଯଦି ଏ ଆଉ ବି ଦୁଇଟା ସେଟ୍ ଅଛି, ଏ ଆଣ୍ଡ ବି ଦୁଇଟା ସେଟ୍ ଅଛି, ଆଉ ଏଇ ଯେଉଁ ଚିହ୍ନ, ଏଇ ଯେଉଁ ଚିହ୍ନଟା ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଉଛି, ଏଇ ଯେଉଁ ଗାର କେବଳ, ତ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଡ୍ୟାସ୍ ବୋଲି କହନ୍ତି। ତ ଏଇ ଯେଉଁ ଡ୍ୟାସ୍ ଚିହ୍ନ ଯଦି ଡିନୋଟ୍ କରେ କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସେଟ୍କୁ ମାନେ ପରିପୂରକ ସେଟ୍କୁ ଡିନୋଟ୍ କରେ, ଏଇଠି ଜାଣିଲେ ଆପଣ ପରିପୂରକ ସେଟ୍ ବୋଲି ଜାଣିପାରିବେ, ତାହେଲେ ଏ ମାଇନସ୍ ବି କେତେ ହେବ। ତ ଏ ମାଇନସ୍ ବି କେତେ ହେବ, ତ ପ୍ରଥମେ ପରିପୂରକ ସେଟ୍ ମୁଁ କ'ଣ କହିଦେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ। ତ ପରିପୂରକ ସେଟ୍ ମାନେ ଗୋଟେ ବ୍ୟାପକ ସେଟ୍, ଗୋଟେ ବଡ଼ ସେଟ୍ ଧରିନିଅନ୍ତୁ, ଗୋଟେ ବଡ଼ ସେଟ୍ର ନାଁ ହେଲା ଇ ସେଟ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ଗୋଟେ ବଡ଼ ସେଟ୍ର ନାଁ ହେଲା ଇ ସେଟ୍, ଆଉ ତା ଭିତରେ ଗୋଟେ ସେଟ୍ ରହିଗଲା, ମୁଁ ଭେନ୍ ଡାଇଗ୍ରାମ୍ କରୁଛି ଏଠି, ସରି ଏଠି ମୋତେ ଗାର ଟାଣିବାର ନଥିଲା, ଛାଡ଼ ହଁ ଚଳିବ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ, ମୁଁ ଅଲଗା କଲର୍ ସ୍କେଚ୍ ୟୁଜ୍ କରିଦେବି। ତ ଏଇ ଯେଉଁ ବି ସେଟ୍, ଏଇଟାର ନାଁ ଦେଇଦେବି ମୁଁ ସି ସେଟ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ଏଇ ଯେଉଁ ଗୋଲ୍ ସେଟ୍ଟା ରହିଲା ଏଇଟା ସି ସେଟ୍। ଯଦି ତମେ ଭେନ୍ ଡାଇଗ୍ରାମ୍ କ'ଣ ବୁଝିପାରୁନ, ତାହେଲେ ତମେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ଼ 8ର ସେଟ୍ ଥିଓରି ଜମା ପଢ଼ିନ। ତ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ଼ 8ର ସେଟ୍ ଥିଓରିର ଭିଡ଼ିଓର ଲିଙ୍କ ମୁଁ ଏଇ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ବକ୍ସରେ ଦେଇଦେବି, ତ ଆପଣ ଯାଇକି ସେଇଟା ଦେଖିଦିଅନ୍ତୁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ବୁଝିବା ଯେ ପରିପୂରକ ସେଟ୍ ବା କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସେଟ୍ କ'ଣ। ମୋର ୟା ଉପରେ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇନି, ଯଦି ତମେ କହିବ ଦେନ୍ ବନେଇବି ମୁଁ, ଯେଉଁଟା ପୁରା ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ଼ 9ର ସେଟ୍ ଥିଓରି। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଏଇ ଯେଉଁ କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ସେଟ୍ ଅଛି, କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସେଟ୍ ଅଛି, ମାନେ ଗୋଟେ ଇ ହେଲା ଗୋଟେ ବଡ଼ ସେଟ୍, ଆଉ ସି ହେଲା ଗୋଟେ ଛୋଟ ସେଟ୍, ମାନେ ଇ ଭିତରେ ସି ଅଛି। ଆପଣ ଜାଣିପାରୁଥିବେ ଯେ ସି, ଯେଉଁ ସି ସେଟ୍ଟା ନା, ସି ସେଟ୍ଟା ଇଜ୍ ଏ ସବ୍ସେଟ୍ ଅଫ୍ ଇ ସେଟ୍, କାରଣ ସିର ସବୁ କିଛି ଯେଉଁଟା ଥିବ, ସିର ସବୁ ଉପାଦାନ ଗୁଡ଼ିକ ଇରେ ଥିବ। ଫର୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ମୁଁ ଯଦି ଗୋଟେ ଦେଇଦେବି, ଇ ହେଲା ଗୋଟେ ବଡ଼ ସେଟ୍, ତ ଇ ଗୋଟେ ବଡ଼ ସେଟ୍ ମାନେ ଧରିନିଅ ଏଇଟା 1, 2, 3, 4, 5, 6 ଏଇଭଳିଆ ତା'ର ଏଲିମେଣ୍ଟ ଅଛି, ଆଉ ବି ସେଟ୍ ହେଇ ସରି ସି ସେଟ୍ ହେଇଗଲା, ସି ସେଟ୍ ହେଇଗଲା ଧରିନିଅ ମୁଁ କହିବି ଯେ 3 ଆଉ 4, 3 ଆଉ 4। ତ ବୁଝିପାରିଲ, ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ କହିପାରିବି ଯେ ସି ଇଜ୍ ଏ ସବ୍ସେଟ୍ ଅଫ୍ ଇ, ସି ଇଜ୍ ଏ ସବ୍ସେଟ୍ ଅଫ୍ ଇ କହିପାରିବି, କାରଣ ସିରେ ଯାହା ଯାହା ଅଛି ଇରେ ସେ ସବୁଗୁଡ଼ାକ ଅଛି। ଠିକ୍ ଅଛି, ବୁଝିପାରିଲ, ତ ୟାର ଭେନ୍ ଡାଇଗ୍ରାମ୍ଟା ଏଇଭଳିଆ ହେବ, ୟାର ଭେନ୍ ଡାଇଗ୍ରାମ୍ଟା ଏଇଭଳିଆ ହେବ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ପିଲାମାନେ ମୋତେ କୁହ ଯେ ଏଇ ଯେଉଁ ଏଇ ସେଟ୍ଟା ସି ସେଟ୍ ମାନେ ଏଇଟା ହେଲା 3 ଆଉ 4, ମୁଁ ଏଇ ଭିତରେ ତ ଲେଖିପାରୁନି, ବାହାରକୁ ଲେଖୁଛି 3 ଆଉ 4, ଆଉ ଇ ସେଟ୍ଟା ହେଉଛି ସବୁକିଛି, ଏଠି 3 ବି ଥିଲା 4 ବି ଥିଲା, ମାନେ ଏଇଠି ମୁଁ 3 ଲେଖୁଛି, ଏଠି 4 ଲେଖୁଛି, ବାକି କିଏ ରହିଗଲା 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 5, 6, 1, 2, 5, 6, ବୁଝିପାରିଲ, 3, 4 ଅଲରେଡ଼ି ଏଇଠି ଅଛି। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୋତେ କୁହ, ଯେଉଁ କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସେଟ୍ କାହାକୁ କହିବା ନା, ଯେଉଁ ଜାଗା ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ହାଇଲାଇଟର୍ରେ ହାଇଲାଇଟ୍ କରୁଛି, ତ ସେଇଟାକୁ କହନ୍ତି କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସେଟ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏତିକି ଜାଗା ଯେଉଁ ହାଇଲାଇଟ୍ କରିଲି ସେଇଟାକୁ ଆମର କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ସେଟ୍ କୁହାଯାଏ। କାହାର କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ନା, ସିର ପରିପୂରକ ସେଟ୍ ବା କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ସେଟ୍, ସିର ପରିପୂରକ ସେଟ୍। ତ ସିର ପରିପୂରକ ସେଟ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା ନା, ସି ଡ୍ୟାସ୍ ବୋଲି କହିବା। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁଟା ମୁଁ ହାଇଲାଇଟ୍ କରିଛି ସେଇ ସେଟ୍ଟାର ନାଁ ହେଲା ସି ଡ୍ୟାସ୍ ସେଟ୍, ବୁଝିପାରିଲ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏ ଯେଉଁ କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସେଟ୍ କ'ଣ ବୁଝିପାରିଲ, ତ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ଫେରି ଆସିବା ନା, ଯଦି ଏ ଆଉ ବି ଦୁଇଟା ସେଟ୍ ଅଛନ୍ତି, ତାହେଲେ ଏଇଟା ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସେଟ୍କୁ, ଏଇ ଗାର ଚିହ୍ନଟା କମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସେଟ୍କୁ ବୁଝାଏ, ତାହେଲେ ଏ ମାଇନସ୍ ବି କ'ଣ ହେବ, ଏ ମାଇନସ୍ ବି କ'ଣ ହେବ, ଏ ମାଇନସ୍ ବି ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଡ୍ୟାସ୍। ତ ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଦେଇଛି ଯେ ଏ ୟୁନିଅନ୍ ବି, ଅପ୍ସନ୍ ବି ଦେଇଛି ଯେ ଏ ଇଣ୍ଟରସେକ୍ସନ୍ ବି, ଅପ୍ସନ୍ ସି ଦେଇଛି
ए इंटरसेक्शन बी डैश ऑप्शन डी दे ए डैश इंटरसेक्शन बी तो कोटा ठीक हम या भितर तो पिला माने आमे प्रथमे जानी दबा जे बड़ सेट कोटा सान सेट कोटा ए आउ बी दीटा सेट अच्छी बोली प्रश्न रे देथिला जेहेतु ए माइनस बी दे तो डेफिनेटली ए माइनस बी रो अर्थात कौन ए माइनस बी रो अर्थ कौन ए माइनस बी अर्थ होची जे ए रे जोटा अच्छी माने ए रे एमिति कौन अच्छी जोटा बी रे नहीं ए रे एमिति कौन अच्छी जोटा बी रे नहीं तो से भले मु जो चित्रटा करूछी देखो ए बड़टा हेगला ए सेट ता भितरे अच्छी बी सेट ता भितरे अच्छी बी सेट तो ये बी सेट हूँ ए सेट रो गोटे सबसेट तो वर्तमान ये जगटा हूँ कौन ये जगटा आमर है बी डैश ये जगटा है बी डैश ठीक अच्छे जोटा मुझे गार पकली से बी डैश तो वर्तमान ये प्रश्न देखे ए यूनियन बी माने ए आउ बी को मुझे मिसेबी कौन हम देख ना धरनीय ए रो एलिमेंट किए किए अच्छी मुझे एग्जांपल नहीं जाऊँ तो ए रो एलिमेंट अच्छी स्मॉल ए बी सी डी ई आउ बी रो एलिमेंट कौन अच्छी ना बी बी आउ सी तो पिला माने जदि मु कहबी ए यूनियन बी एटा कैपिटल बी हाँ तो ए यूनियन बी ए आउ बी रो यूनियन जोग तो कौन हो ना जेहेतु एटा आउ एटा मिसेक लिखी आम जान गोटे सेट भितर के डबल डबल रुहेनि तो ए बी सी डी ई हो जिबो तो ए बी सी डी ई कौन हो जिबो ना एटा ए सेट तेणुकरी एटा हो जाउछि ए सेट ठीक अच्छे तो ए माइनस बी हेला कि हेला नाही तो वर्तमान ए इंटरसेक्शन बी कौन हो जिबो ऑप्शन नंबर बी ए इंटरसेक्शन बी तो ए इंटरसेक्शन बी कौन हो जिबो ना एटा आउ एटा भितर कौन कमन अच्छी ए दुटा सेट भितर कौन कमन अच्छी बी आउ सी तो एटा को सेट हो ना बी सेट हो तो ये जो जिनसा मत किंतु ए सेट दरकार नहीं कि बी सेट दरकार नहीं मत ये जो गार भितर अच्छे ना माने जोटा गार टाणी मत से दरकार तो देखा ए इंटरसेक्शन बी डैश कौन हो तो वर्तमान ए इंटरसेक्शन बी डैश तो बी डैश कौन पिला माने बी डैश हो जो बी डैशटा हो माइनस बी ए माइनस बी इक्वल्स टू बी डैश ठीक अच्छे ए माइनस बी इक्वल्स टू बी डैश माने ए रे एमती जो कौन अच्छी जोटा बी रे नहीं तो देखिए एटा मु करी वर्तमान ए सेट रे कौन कौन अच्छी देखीदबा ए बी सी डी ई आउ बी डैश सेट रे कौन अच्छी बी डैश सेट रे कौन अच्छी पिला माने एटी मु बी डैशटा भी एटी लिखी दोची बी डैश सेट रे बी सी आसी पारिबोनी बाकी गुड़ाक आसी जिवो ए डी ई बुझी पारलो बी डैश कारण बी सी तो ए भितरे अछि बी आउ सी ए भितरे अछि आ बाकी गुड़ाक ए बाहर अछि तो इंटरसेक्शन एटी आसी वाला ए डी ई ए डी ई ठीक अछि आ ए दीटा भितरे कोन कॉमन अछि पिले वर्तमान ए आउ बी डैश भितरे कोन कॉमन अछि इंटरसेक्शन दे छि ना तो ए इंटरसेक्शन बी आसीबो के ए आसीजिबो डी आसीजिबो ई आसीजिबो ए डी ई बुझिलो तो ए डी ई मु जदि प्रश्न पचार थांती जे प्रथमे कह पिला माने एटी साइड रे मो पई ए माइनस बी काढ़ ताले तमे कौन करथां तो ए माइनस बी जदि ए ताकु देखि काढ़ी थांता ताले कौन बाहर थांता ए डी ई बाहर थांता तेणु करी ए इंटरसेक्शन बी डैश बी मते ए डी ई मिलला तो ए गोटा को हे गला राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी ठीक अच्छे डाउट क्लियर है पिलांगर जदि किसी डाउट अच्छे कारण ये जो आम एटा पढ़ा जाए ना तो से तुमको मे भी किसी डाउट क्रिएट हो पारे तो तुम्हें मैंने कमेंट बॉक्स में लिखिपार ठीक अच्छे चलो आम आउ गोटे क्वेश्चन करवा क्वेश्चन नंबर आमर 57 सर जाए 58 सरीगला 59 करवा तो क्वेश्चन नंबर 59 पिला माने कौन अच्छी ना देछि जे 200 रो वर्गफल रे केतटा शून्य रहिछि तो 200 रो वर्गफल माने 200 रो स्क्वायर तो 200 रो स्क्वायर केमती काढियो पिला माने जानछ तो 200 गुणन
200 तो 200 गुणन 200 केते हे जीवना 4000 हे जीवो केतरा शून्य रही छि 200 रो वर्गफल के 4000 एडी केतरा शून्य रही छि तीनटा शून्य ऑप्शन माने एटा आंसर हे गला 3 तो वर्तमान ऑप्शन नंबर केते रे 3 अछि ना ऑप्शन नंबर ए रे 3 लेखा हे छि चलो तो हमे 60 नंबर प्रश्न करिया पिले तो 60 नंबर प्रश्न कोन अछि ना तो सीओ नै ओडिया रे पढु छि ଗୋଟେ ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ ଆଉ ଘଡ଼ିର ମୂଲ୍ୟର ଅନୁପାତ ହେଉଛି 12:25 ମାନେ ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ ଆଉ ୱାଚ୍ ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ ଆଉ ୱାଚ୍ର ଅନୁପାତ ହେଉଛି କେତେ ନା 12:25 ତିନି ବର୍ଷ ପରେ ଯେତେବେଳେ ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ର ମୂଲ୍ୟ 20% ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲା ତିନି ବର୍ଷ ପରେ ଯେତେବେଳେ ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ର ମୂଲ୍ୟ 20% କ'ଣ ହେଲା ନା ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲା ତ ସେତେବେଳେ ଘଡ଼ିର ମୂଲ୍ୟ 458 ଟଙ୍କାକୁ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲା 458 ଟଙ୍କାକୁ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲା 458 ଟଙ୍କା ବୃଦ୍ଧି ହେଲା ତେବେ ତାହାର ମୂଲ୍ୟର ଅନୁପାତ ମୂଲ୍ୟର ଅନୁପାତ 4:9 ହେଲା ତେବେ ଘଡ଼ିର ପ୍ରକୃତ ମୂଲ୍ୟ କେତେ ଘଡ଼ିର ପ୍ରକୃତ ମୂଲ୍ୟ କେତେ ତ ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଏଇଟା କେମିତି ସଲ୍ଭ କରିବ ତ ଏଠି ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ ଆଉ ୱାଚ୍ର ଅନୁପାତ ଦେଇଥିଲା ଯେ 12:25 ତ ଲେଫ୍ଟ ମନେକର ତ ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ର ପ୍ରାଇସ୍କୁ ଆମେ 12x ନେଇଗଲେ ଆଉ ୱାଚ୍ର ପ୍ରାଇସ୍କୁ ଆମେ ଆମେ ନେଇଗଲେ 25x ଠିକ୍ ଅଛି ତାପରେ ପ୍ରଶ୍ନରେ ଯାଇଛି ଯେ ତିନି ବର୍ଷ ପରେ 3 ଇୟର୍ ଆଫ୍ଟର୍ ତିନି ବର୍ଷ ପରେ କ'ଣ ହେଇଯିବ ନା ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ର ମୂଲ୍ୟ 20% ବୃଦ୍ଧି ପାଇବ ତ ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ କେତେ ଥିଲା ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ ଆଗରୁ କେତେ ଥିଲା ନା 12x ଥିଲା କିନ୍ତୁ ସେ 12% ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲା ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲା ଅର୍ଥାତ୍ ସରି 20% ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲା ତ ବାରର 20% ମାନେ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲା ଯେହେତୁ ତ ଏଠି ମୁଁ ପ୍ଲସ୍ କରିକି ତ ବାରର 20% 12x 20/100 କରିଦେଉଛି ତ ଏଠି ଗୋଟେ ଜିରୋ ଏଠି ଗୋଟେ ଜିରୋ କଟିଗଲା ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇଟା କେତେ ହେଇଯିବ ଆଚ୍ଛା ତ ଏଠି 2 ଏଠି 5 ହେଇଗଲା ତ 12/5 କେତେ ହେଇଯିବ ଏଠି 12/5 ହେବ ନା ଏ ସାଇଡ଼୍ରେ କରିଦେଉଛି ଯେ 12 × 5 5×10 ବଳିଗଲା 2.0 ତ 2.2 ସରି 5×20 ତ 2.4 ଏଇଟା ହେଇଗଲା କେତେ ଏଇଟା ଟୋଟାଲ୍ 5ରେ ଏଇଟା ଯଦି କଟିଦେବ 2.4x ତ ଏଇଟା ଯଦି ଆଡ଼୍ କରିବା 12x + 2.4x ହେଇଯିବ 14.4x ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ର ମୂଲ୍ୟ ତିନି ବର୍ଷ ପରେ 14.4x ହେଇଗଲା କିନ୍ତୁ ଆଉ ୟାର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲା ଯେଉଁଟା ଆମର ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ର ପ୍ରାଇସ୍ ତ ଗଲା ପ୍ରାଇସ୍ ଅଫ୍ ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ ରେଜେସ୍ ବାଇ 20% ଆଣ୍ଡ ଦ୍ୟାଟ୍ ଅଫ୍ ୱାଚ୍ ବାଇ ହଁ ତ ୱାଚ୍ଟା ୱାଚ୍ର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ଥିଲା ନା 25x ଥିଲା ବଢ଼ିଗଲା କେତେ ନା 458.80 458.80 ଠିକ୍ ଅଛି ତ ଏଇଟା ଏତିକି ହେଇଗଲା ଆମେ ତ ଏହାକୁ ଆଉ ଆଡ଼୍ କରିପାରିବା ନାହିଁ କାରଣ ଏଠି ଏକ୍ସ ଟର୍ମ ଅଛି ଏଠି ଏକ୍ସ ନାହିଁ ତେଣୁକରି ଆଡ଼୍ କରିପାରିବାନି ଏତିକି ହଉ ତ ଯେତେବେଳେ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲା ପ୍ରଶ୍ନରେ ଦେଇଛି ତ ତାର ଅନୁପାତ କେତେ ହେଇଗଲା ତାର ଅନୁପାତ ହେଇଗଲା ଆମର ଏ ସାଇଡ଼୍ରେ ଲେଖିଦେଉଛି ତାର ଅନୁପାତ ହେଇଗଲା 5:9 ଠିକ୍ ଅଛି ତ ସନ୍ଗ୍ଲାସ୍ର ତିନି ବର୍ଷ ପରେ 14.4x ଡିଭାଇଡ଼େଡ୍ ବାଇ ଏଇଟା ହେଇଯିବ 25x ପ୍ଲସ୍ 458.80 ତ ଯେତେବେଳେ ହେଲା ଏଇଟା 4:9 ହେଇଗଲା ମାନେ 4/9 ହେଇଗଲା ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହାକୁ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କର 14 କେତେ ତ ଏଇଟାକୁ ଏଠି ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କର ଏଇଟା ଏକ୍ସ ଟର୍ମଟା ଏପଟ ରହିବ ଆଉ ଏଇଟା ଏମିତି ମଲ୍ଟିପ୍ଲିକେସନ୍ ହେବ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ତ କେତେ 14.4x ଇଣ୍ଟୁ ସରି 9 ଏଇଠି କରିଦେବ 4
छत्तीस रखिनेला तीन नौ चौ छत्तीस तीन अणचाश एटी होगा तीन नौके नौ नौ तीन बार ठीक अच्छे। तो ये जो शहे जेहेतु गोटे संख्या छाड़ी दशमिक थिला डाहाण पटु तो शहे अणतीस दशमिक छ शहे अणतीस दशमिक छ एक्स इज इक्वाल्स टू तो चारि गुणन पचीस एक्स के चारि गुणन पचीस है शहे एक्स प्लस चारि गुणन चारश अठावन पॉइंट एट जीरो चारश अठावन पॉइंट एट जीरो इंटू चारि तो यहाँ हो पे मैंने अठरश पैंतीस अठरश पैंतीस दशमिक दुई तो यहाँ के बर्तमान ये गोटे एक्स टर्म हो गला हाँ तो यही एक्स टर्मटा एपट को नहीं आसीज तो यहाँ जब एपट को नहीं आस पे मैंने शहे अणतीस रु शहे एक्स फेड़ा हो तो ये अणतीस दशमिक छ एक्स अणतीस दशमिक छ एक्स इक्वाल टू अठरश पैंतीस दशमिक दुई तो एक्स इक्वाल्स टू इम्प्लायज दैट एक्स इक्वाल्स टू अठरश पैंतीस दशमिक दुई डिवाइडेड बाय अणतीस दशमिक छ कैलकुलेटर यूज करी मुझे जल्दी करने अठरश पैंतीस दशमिक दुई डिवाइडेड बाय अणतीस दशमिक छ इज इक्वाल्स टू आसीगला एक्स इक्वाल्स टू मोर बासठ आसीगला ठीक अच्छे। तो जेहेतु मोर बासठ आसीगला तेणुक मुझे एक्स रैल्यू जदि बार मत प्रश्न पचार द ओरिजिनल प्राइस ऑफ द वॉच वॉच ओरिजिनल प्राइस केते वॉच ओरिजिनल प्राइस तो वॉच थिला केते ना 25 एक्स थिला माने 25 एक्स वैल्यू 62 मिलला तो 25 इंटू 62 जदि हो पंद्रह पचास टाँ पंद्रह पचास टाँह तो केते नंबर ऑप्शन रे अच्छी ऑप्शन नंबर सी रे एटार आंसर थिला राइट बुझिपार तापर आम एटा तो तीन टा क्वेश्चन करदे बाकी दीटा क्वेश्चन आम सॉल्व करवा कौन बाकी दीटा क्वेश्चन अच्छे सतचाश आम अठचाश नंबर पिला माने छाड़ी दे थिले नहीं कि तो अड़चाश नंबर प्रश्न सेट थ्योरी रु आसी एटा को आम बाइनोमियल थ्योरम रे भी सॉल्व करी परिवा किंतु आमर से प्लस टू रठटा सेट थ्योरी गोटे नॉर्मल मेथड पकई करवा तो दे इज इक्वल्स टू फोर एन माइनस थ्री एन माइनस वन आउ जो साइड रे एन बिलंग्स टू एन मान ये केवल आम गणन संख्यार व्यवहार करी ठीक अच्छे। तो गणन संख्या किए आसीज एन सेट्रे आसीज वन टू थ्री फोर ये भाया आम अनलिमिटेड पर्यटन पकई पार तो ये बी सेट भी देदेगी जे नाइन एन माइनस नाइन ठीक अच्छे। तो बर्तमान कि ना यहाँ भी सब गणन संख्या मान एन रैल्यू ये गणन संख्या तो बर्तमान ए रूल्य के सेट्रा ये आम गोटे फर्मूला एन जगार तुम के पुट कर मुझे सैड्रे लिखुँ तले लिखिदे एन जगार तुम वन पुट कर तो फोर पावर के गला वन फोर पावर हो गला वन माइनस थ्री एन थ्री एन मान थ्री इंटु वन माइनस वन तो यहाँ के चारि चार पावर एक मान चारि माइनस तीन माइनस एक ठीक अच्छे। तो ये गला जीरो ठीक अच्छे ये गला जीरो जदि चारि जगह मुझे दुई पक एन जगह दुई पकेबी तो चारि जगह दुई तापर तीन गुणन दुई माइनस वन सॉरी हाँ ठीक अच्छे माइनस वन तो चार स्क्वायर केते चार चौ षोह तीन दु गुणे छ माइनस एक तो ये केते हो पे षोह रु एटा सात गले तो केते न तो ये भी लिखिदेवी न जदि फोर पावर तीन पकेली माइनस तीन गुणन तीन माइनस वन इज इक्वल्स टू चार चौ षोह छो चौसठी माइनस तीन तीन न माइनस एक तो ये चौवन ठीक अच्छे। ये गला चौवन ठीक ना भूल रे पिले मिस्टेक कौट है चार पावर जो तीन पकेली चार चौ षोह चौ चौसठी तापर ये तीन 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 न चौवन ठीक अच्छे। तो ठीक त
अच्छे तापरे बी सेट रे कौन आसी जो पिला माने बी सेट माने ए भले आउरी अनलिमिटेड आगु जाई परिबो ठीक है जे कारण मो एटी 4 पके परि 5 पके परि तो बी सेट रे के आसीबो 99 n 9 अछि तो ए जगह रे 1 पकेबी तो 9 के 9 9 रु 9 गल जदी 1 पकेबी 9 के 9 माइनस 9 केते 0 जदी 2 पकेबी 9 * 2 माइनस 9 इज इक्वल्स टू 18 रु 9 गले 9 जदी 3 पकेबी 9 * 3 माइनस 9 9 3 27 रु 9 गले 18 ठीक अछि तो 27 रु 9 गले 18 ता परे आउ कोन आसी जीवो चारि पके दबा 9 * 4 9 4 36 36 रु 9 गले केते 36 रु 9 गले केते 27 ठीक अछि ता परे 9 जगह रे जदी मु 5 पकेबे 45 रु 9 गले केते 45 रु 9 गले 36 ता परे 9 जगह रे जदी 6 पकेबे 54 रु 6 गले 45 ता परे 9 जगह रे जदी 7 पकेली माइनस 9 9 7 63 रु 9 गले केते 54 तो एठी कोन कोन बारला 0 9 18 27 36 45 54 0 9 18 27 36 45 54 ए भळा सब आसीला नै कि तो वर्तमान मते कोह एठी 0 अछि 9 अछि 54 अछि तो ए भळा जदी बाहर करी करी चलीबा तो आमे जानिबा जे बी सेट रे जहा अछि माने ए सेट रे जहा अछि बी सेट रे सेवडा सब अछि तो बी टा हला बडो सेट तो एठी आमे लिखि परिबा ए इज ए सबसेट ऑफ बी ए इज ए सबसेट ऑफ बी तो वर्तमान ए यूनियन बी केते हे जीवो ना ए यूनियन बी केते हे जीवो तो कोटा बडो सेट पिला माने बडो सेट या भितर कोटा बी माने ए यूनियन बी हे जीवो बी आपण ए दीटा आगो मिसेई दियंतु माने जत मिसेबे कोन देखिबे ना कॉमन आसे जीवो ना एथिरु भी सबुतक आसीबो आ या भितर भी सबुतक आसीबो तो या भितर कॉमन आसी वाले देखला केवल बी सेट ही आसी जाउतिबो तो आंसर है गला बी आंसर है गला बी ऑप्शन नंबर ए रे आंसर बी अछि ठीक अछि बुझि पारने ता परे क्वेश्चन नंबर लास्ट हमें सॉल्व करिबा क्वेश्चन नंबर 52 क्वेश्चन नंबर 52 कोडे गला क्वेश्चन नंबर 52 एठी तो क्वेश्चन नंबर 52 कोन अछि पिला माने स्क्वायर रूट ऑफ माने गोटे जिंसर स्क्वायर रूट काढिया को पड़िबो तो 4 माइनस 4c प्लस 2b प्लस c स्क्वायर माइनस bc प्लस b स्क्वायर बाय 4 तो एटा हला प्रश्न यार हम को रूट ओवर काढिया को पड़िबो तो जदी रूट ओवर काढिया को पड़िबो माने जे पाठ टिके पढ़ी छी तो से ता मुंडर को एटा आइडिया आसी जेबो जेटा प्रथमे a प्लस b माने सॉरी a माइनस b फॉर्मेट को मते नबार अछि तो ए माइनस बी फॉर्मेट को केमती नेबी देखो ए जो 4 टा को मु केमती लेखि परिबी ना 4 टा को 2 रो स्क्वायर करि लेखि परिबी ठीक अछि 4 टा को 2 रो स्क्वायर करि लेखिली माइनस ए जो 4 सी टा को मु कोन कहली ना 2 * 2 2 दुगुने 4 * सी करि लेखि परिबी अच्छा लेखि देली वर्तमान ए 2b ए जो 2b टा को मु कोन लेखि पिला माने ना 2 * 2b by c देखो एटा को मु एमती केमती लेखिले मु गोटे जिंस कहू छी पिला माने मु जदी कहबी बीटा जदी हां तो ए जो बीटा को मु केमती लेखि परिबी ए बी माने जो बी अछि ना ए बी रु मु कोन कहली बी रु 2 कॉमन नेबे बी रु 2 कॉमन नेबे अच्छा बी तो अछि या देर मु 2 कॉमन केमति नेबे अच्छा पिला माने बी टा को मु जदी कोन करबी ना तळे गोटे 2 आ गोटे हरि देबी आ ऊपर गोटे 2 हरि देबी तो ए बी रो मान किछ चेंज हला कि नाही ना बी जहा एटा भी सेया बी जहा एटा भी सेया
तेणु करी जदि मु बी रु दुई कमन नहीं गली तो बाहर को दुई नहीं गली तो रही गला केते ना बी बाय टू ठीक अछि कोनोसी स्थान रु जदि माने गोटे संख्या अछि माने गोटे अल्फाबेट अछि ए रु मु जदि दुई कमन रो नहीं जाउछि ताले केते हे जइबो ए बाय टू हे जइबो बुझि पारल तो बीटा ए बीटा को मु एमती लेखिली तो ता एटा जहा एटा सेया तो एथिरु मु दुई कमन नहीं पारिबि ठीक अछि तो वर्तमान से ही भाया ये जो टू बी थिला ना ये टू बी रु मुते कमन नेली ना मोते फोर कमन नबार थिला छाड़ी दियो मु टू टू टा को तो बाहर रखिदेली टू टा बाहर रखिदेली सॉरी एटा सी नुह रे एटा टू रहला टू ठीक अच्छे माने ए टू टा तो बाहर रखिदेली ए टू जहा ए टू टा से किंतु ये बढ़ी जाइला के खाली बी बढ़ी जाइला तो बी रु मत दुई कमन नहीं जी दुईटा बाहर को नहीं आसली तो बर्तमान यहाँ मोर बी बाय टू हो गला तो बर्तमान सी स्क्वायर टा को मुझा ही रखीदे कि चेंज कराया दरकार नहींपर ये जो बी सी रु मत टू कमन नबार अच्छी तो बी सी रु मत के कमन नबार अच्छे पा मैंने ना टू कमन नबार अच्छी तो ये मुझे टू जदि बाहर को नहीं आसली ब्राकेट देले टिके अड़ुआ देखा जीवो सेथि पें दोनी तो ताले इटा है जो बी सी डिवाइडेड बाय टू बी सी डिवाइडेड बाय टू एमती लिखी परिबी तापर ए जो टर्म ता जहा अछि मु ताको टिके चेंज करूछि तो एटा बी स्क्वायर बाय फोर अछि मु एटा को एमती लिखि देबी बी बाय टू रो होल स्क्वायर एटा जहा एटा से हां ना नै सब मु सेम सेम लिखि छि माने एटा जहा लिखि छि त एठी टिके मॉडिफाई करिके लिखि छि तो ये b by 2 रो होल स्क्वायर तो पिला माने तो वर्तमान मते प्रथम ए जो प्रथम टर्म अछि ठीक अछि माने एटा त मु ता जगह रे रखि दउ छि 2 रो स्क्वायर ए 2 स्क्वायर टा मु ता जगह रे रखि दउ छि आ सहित मु किछि लागुनी माइनस ना माइनस चिन्ह टा कोन पई दे दउ छि रो ए जो दुईटी टर्म अछि ए जो दुईटी टर्म अच्छे ये कौन कमन अच्छे ना ये टू इंटु टू कमन अच्छे ये भी टू इंटु टू कमन अच्छे ठीक अच्छे तो वर्तमान मु कौन करी ना जदि टू इंटु टू कमन नहीं जीवी प्लस टू इंटु टू कमन नहीं जीवी तो ये माइनस थिला एटा चेंज है कि कौन है जीवो प्लस है जीवो प्लस हाँ तो टू इंटु टू कमन नहीं गली तो टू इंटु टू कमन नहीं गले ये के रहा पिले बी बाय टू रहा बी बाय टू रहा यू भी टू इंटु टू कमन नहीं गली तो कते रहा पिले माइनस सी रहा ठीक अच्छे तो वर्तमान प्रथम या देह कमन नहीं आ सरला वर्तमान यार पाड़ी ए जो टर्मटा यार पाड़ी ए टर्मटा कौन अच्छी पिला माने कौन अच्छी देख टे सी स्क्वायर एटा फर्मूला जान जे ए प्लस बी रो होल स्क्वायर इज इक्वल्स टू ना ए माइनस बी रो होल स्क्वायर ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर ठीक अच्छे तो ए स्क्वायर सी रो स्क्वायर टू ए बी एटा टू ए केते ए हला सी ये देख सी ऑलरेडी अच्छी तापर बी केते बी बाय टू प्लस बी स्क्वायर बी बाय टू रो स्क्वायर तो यहाँ ए माइनस बी रो होल स्क्वायर फर्मूला को पलै आसला केमी सॉरी ए माइनस बी रो होल स्क्वायर को तो ए के ना सी माइनस हाँ सी स्क्वायर पिला माने कोठी गोटे मिस्टेक है ची मिस्टेक हाँ ये जो बी सी रु आम कमन नहीं नथिले तो यहाँ माइनस चिन्ह थिला एटी प्लस चिन्ह बस जाए तो सही मिस्टेक हो माइनस चिन्ह थिला तो यहाँ बी बाय टू बी बाय टू माइनस सी रो होल स्क्वायर आसीगला ठीक अच्छे तो बर्तमान ये जिनसटा को तुम जदि टे ध्यान सहित देख एटा बाय ए प्लस बी रो होल स्क्वायर हो जाऊँगी जदि ए हला दुई ताले एटा हला टू ए बी
এটা হলা 2ab তো এটা হলা b দেখ দেখ পিলা মানে আমি এটা হলা কোটার না এই যে জিনিসটা হলা আমার a আও এই টার্মটা হলা b তো এটি কোন আছে এটা 2 এটা a এটা হলা b ঠিক আছে তো এটি আমার আসি যাব 2 প্লাস b বাই 2 মাইনাস c র হোল স্কোয়ার সরি এটা তো b মানে এইটার হোল স্কোয়ার আসিলা তো যদি হোল স্কোয়ার আসিলা আমাকে প্রশ্নরে দেইছিলা যে রুট ওভার কাড় কইছিলা যে রুট ওভার কাড় আচ্ছা এটাও টিকে সাজিয়ে দবা এটাও যদি টিকে সাজিয়ে দবা তো এটা হয়ে যাব b বাই 2 মাইনাস c প্লাস 2 র হোল স্কোয়ার ঠিক আছে তো বর্তমানে আর যদি রুট ওভার কাঢ়ি দেবা তো এটা কেতে হয়ে যাব পিলা মানে রুট ওভার অফ বি বাই 2 মাইনাস সি প্লাস 2 র হোল স্কোয়ার যদি এটা করে দেবা তো স্কোয়ারটা উঠি যাব খালি তো বি বাই 2 মাইনাস সি প্লাস 2 মাইনাস সি প্লাস 2 এটা কেতে নম্বর এটা হলা আমার আনসার অপশন নম্বর ए रे एटा अच्छी बुझी पारल सो पिला माने थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो जम्मा भूलनी सब्सक्राइब करिबा पाई कि जदी वीडियो भल लागिला देन लाइक करो संग मानो सहित शेयर भी कर दियो सो हैव ए ग्रेट डे।